मिस्टर आर्यन जी, आपको कोई कॉल किए हैं, प्लीज आप कॉल उठा लीजिए वरना आपका कॉल कट जाएगा। हेलो मिस्टर आर्यन, कहाँ पे हो आप? आपको कोई दिल से याद किए मिस्टर आर्यन बॉस, प्लीज आप कॉल उठा लीजिए वरना आपका कॉल कट जाएगा। आर्यन जी प्लीज पिक अप द कॉल। आर्यन जी कहाँ पे हो आप? आपका कॉल का घंटी बहुत ही देर से बज रहा है, प्लीज आप अपना थोड़ा सा वक्त निकाल कर जल्द से जल्द कॉल उठा लीजिए वरना आपका कॉल कट जाएगा। मिस्टर आर्यन प्लीज पिक अप द कॉल।